दोस्तों मैंने अमेज़न से 850 रुपये में मिनी इलेक्ट्रॉनिक कीबोर्ड्स ऑर्डर किया था और फाइनली वो आ गया है। तो चलिए आज की इस वीडियो में इसे अनबॉक्सिंग करेंगे और इसके साथ में क्या क्या फंक्शन दिया है और इसका साउंड क्वालिटी कैसा है चेक करेंगे। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। देख सकते हैं इसके साथ में एक छोटा सा माइक्रोफोन दिया है और इसका बैटरी से भी चला सकते हैं और यहाँ पे मोबाइल का चार्जर से भी इसे चला सकते हैं। तो चलिए इसे कनेक्ट करते हैं और इसका साउंड क्वालिटी कैसा है देख लेते हैं। दोस्तों इसमें टोटल 8 टोन दिया गया है और मुझे तो इसका 2 नंबर टोन जबरदस्त लग रहा है।